The questions which might come in the JEE examinations would be anything from self-portrait or maybe copying a portrait or maybe telling you that draw a portrait of your father, mother, friend, whatever. तो बेसिकली क्या है ना कि पोर्ट्रेट का जो क्वेश्चन आएगा वो दो पार्ट्स में आ सकता है, ठीक है. द फर्स्ट पार्ट इज दैट ड्रॉ अ स्केच ऑन योर ओन एंड दैट कैन बी एनीथिंग, एनी वन बेसिकली. इट कैन बी योर ओन फेस और इट कैन बी योर फ्रेंड्स और हुएवर, ठीक है. सो ड्रॉ द स्केच ऑन योर ओन. ओके, नाउ सी, हियर कम्स द थिंग. The JEE examiner would never know that you have drawn your own face in the self-portrait or if you have drawn anyone else's face, right? Because he doesn't know you. So never focus on drawing your actual features. उसमें तुमको focus नहीं करना कि यार ये रौनक है तो रौनक की तरह क्यों नहीं दिख रहा. उससे फर्क नहीं पड़ता. The examiner doesn't know रौनक, ठीक है. The examiner will see your sketch and that's it. So that's a really important thing. You have to focus on drawing a good sketch, not drawing a perfect sketch basically. ठीक है. So अपने आप को या किसी और को visualize करके नहीं, but कुछ भी बनाओ, you have to come up with a perfect portrait. That's it. And second is basically copying वाला चीज़. Now both these things are very different. Okay? You will mostly not have anything to do with copying right now in your mind, because abhi tumko laga ki copying hi to hai. So if I have to copy this onto a sheet or maybe I have something on my screen and I have a sketch over here, I now need to draw this sketch on my sheet, I have to copy it. So I don't need to learn anything, I can just see it and draw whatever I want. But aisa nahi hai. If you don't know the good techniques, then you can also never copy a sketch very effectively. So copying is also, both these things are actually based on knowing the technique of how to make a good and perfect portrait. Okay? So what is a perfect portrait? अब देखो, अब तुमको थोड़ा सा समझ में आएगा what I'm trying to say, but basically इन्हीं दो type के questions आएंगे, ठीक है. And today you are also learning portrait because you should also use it in your perspective sketches. See, any kind of drawing you are making, any kind of assignment or any kind of thing you're doing, you have to stand out. Examination mein kitne bacche examination de rahe hain, right? 1 lakh students would be appearing. You have to come under 100, under 100 rank. Jab kuch unique hi nahi banaoge to kahan se under 100 rank aayegi? Aa hi nahi sakti na. You have to make something unique. So you have to incorporate difficult things like portraits and, you know, things which not everybody can make. Even I'm telling you, even the examiner cannot make everything. Kaafi examiner bhi hote hain. Like I used to go to a place to learn some drawing, and when I used to make something extraordinary, toh teacher would also say that ye kaise banaya. And agar tumne teacher ko ye feeling dila di na ki yaar ye kaise banaya isne, so you are bound to get full marks, bound to, hai na. So you will learn today in class something which I am sure only a few students will use, like 20 50 100, and matlab itne hi log use karenge kyunki zyada tar logo ko ye technique pata nahi hoti hai, and zyada tar logo ka mindset bhi yahi hota hai that there is no particular technique to learn portraits or portrait sketching, but it's not like that. Technique nahi aati to kabhi achhi portrait nahi banegi, ye bhi aap dhyan rakhna, theek hai. Now see, if the question comes, वैसे ऐसा आएगा नहीं, but just hypothetical, if the question comes that you need to draw a portrait from a side angle, or maybe you want to draw a portrait from a side angle particularly, right? तो कैसे बनाओगे, मतलब अभी कैसे बनाओगे, मतलब कुछ तो यूज़ करोगे ना, मे बी कुछ ऐसे करके, मतलब ऐसा कुछ बनाओगे. ऐसी तो बनाते हो ना, या कोई और टेक्निक यूज़ करते हो, समथिंग लाइक दिस. यू स्ट्रेट अवे स्टार्ट मेकिंग, यू नो, द फोरहेड, देन यू विजुअलाइज. और मे बी क्या करो, काफ़ी लोग करते हैं, इसकी शक्ल सामने बैठी है, इसको देख लेती हूँ, है ना, और इसको ही देख के बना लेती हूँ.
तो ऐसा भी लोग करते हैं कि अरे ये बैठा है, ये टीचर खड़ा हुआ है, इसी की शक्ल बना लेता हूँ, ठीक है? तो ऐसा नहीं करना है, बिकॉज दैट एवरीबडी इज डूइंग, ओके? प्लस मैं तो भैया ऐसे नहीं बना सकती डायरेक्टली, मेरे से तो गलत ही बनेगा, बिकॉज दिस इज नॉट द वे टू मेक अ साइड फेस, दैट ऑल ऑफ यू कैन सी, बिकॉज ये परफेक्ट कहीं से भी नहीं लग रहा है, ठीक है? एंड ये परफेक्ट बन ही नहीं सकता। अगर आप रैंडम ऐसे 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 करके बनाओगे, आई डोंट नो हाउ मेनी ईयर्स ऑफ प्रैक्टिस यू विल टेक टू ड्रॉ लाइक अ परफेक्ट साइड फेस। इट्स वेरी डिफिकल्ट टू गेट अ परफेक्ट साइड फेस। इवन साइड फेस तो बना लोगे और फ्रंट फेस भी बना लोगे। फ्रंट में क्या है, यहाँ पे दो आंखें बना ली, ऐसे बना लिया, ये मुंह बना लिया, ये फ्रंट फेस हो गया, ठीक है? फ्रंट फेस भी बना लोगे, बट वॉट अबाउट एन एंगल विच इज अप्रॉक्सीमेटली यू कैन सी माई फेस, ठीक है? मेरी फेस, अब स्क्रीन मेरे कैमरा पे देखो, आई एम नॉट एक्चुअली फेसिंग साइडवेज एंड मैं फ्रंट में भी फेस नहीं कर रही हूँ, आई एम समथिंग लाइक दिस। तो ये कैसे बनाओगे, राइट? एंड देर कैन बी इनफाइनाइट एंगल्स। इट्स नॉट लाइक कि एक ही एंगल है ना, साइड फेस है, बहुत सारे एंगल्स हो सकते हैं। सो यू शुड बी एबल टू मेक एवरी सिंगल एंगल पॉसिबल, ठीक है? तो एक फेस में बहुत सारे एंगल्स हो सकते हैं। सपोज यू नो दिस कैन बी एन एंगल, राइट? देन देर इज अ फ्रंट एंगल ऑल्सो, देर इज एन एंगल फ्रॉम दिस साइड एज वेल, देन देर इज अ एंगल बहुत ज़्यादा लेफ्ट में भी आएगा और बहुत ज्यादा ऐसे भी आएगा, समझ रहे हो? तो देर कैन बी मेनी एंगल्स पॉसिबल, ठीक है? ये एंगल्स की बात जो मैंने अभी बताई है, ये सबको क्लियर है? एवरीबडी इज एबल टू अंडरस्टैंड दिस? यस मैम, यस मैम। ठीक है, अभी एक और चीज आती है। ये तो एंगल हो गए सारे आई लेवल पे, मतलब सबका आई ना एक ही लेवल पे है, यहां पे इस तरीके से। बट समटाइम्स द एंगल कैन ऑल्सो बी बिलो आई लेवल और अबव आई लेवल, ठीक है? अब इसको देखो कैसे हो सकता है। मतलब कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो फेस है ना, उसका आईज यहां पे इस तरीके से आ रहा है, समझ रहे हो? मतलब आप थोड़ा सा, मतलब मान लो इधर से देख रहे हो, ऊपर की तरफ से ऑफ दिस फेस, इट्स नॉट एक्चुअली फ्रॉम द फ्रंट, राइट? तो सिमिलरली इस तरीके से भी डिफरेंट चीज़ें आ सकती हैं, इस तरीके के फेस पे भी ऐसे करके, समझ रहे हो? ऊपर से देखते हुए, एंड सेम अदर थ्री एंगल्स एज वेल, लाइक इनफाइनाइट हो सकते हैं, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू कि कैसे आ सकते हैं। एंड सिमिलरली एक बिलो भी होगा, दिस इज नॉर्मल आई लेवल, दिस इज अबव आई लेवल, एंड सिमिलरली देर कैन बी अ बिलो आई लेवल ऑल्सो। लाइक मे बी समबडी इज स्मॉलर देन यू, मे बी योर लिटिल ब्रदर और सिस्टर, राइट? तो वो आपको ऐसे ऊपर करके देख रहा है ना? तो दैट इज अ एंगल विच इज फ्रॉम बिलो। सो देर कैन बी डिफरेंट एंगल्स पॉसिबल एंड यू शुड नो हाउ टू मेक एवरी सिंगल एंगल पॉसिबल फॉर अ फेस, ठीक है? तो पहले तो ये एंगल्स की अंडरस्टैंडिंग हो गई है अब सबको, तो सबको समझ आ गया कि बहुत सारे एंगल्स पॉसिबल हो सकते हैं, मेजरली आई लेवल से, बिलो आई लेवल से, अबव आई लेवल से, एंड देन यू कैन टर्न योर हेड हेड लेफ्ट में भी या राइट में भी। तो सबको ये एंगल्स की क्लैरिटी मिल गई है, कौन कौन से एंगल होते हैं बोलो? यस नो, यस यस मैम, यस मैम। ठीक है, नाउ वी आर गोइंग टू एक्चुअली लर्न कि बनाना कैसे है। ये सब तो फालतू की बातें हो रही ना, ये तो चलो हमें पता है, आगे बताओ एक्चुअली वे बनाना कैसे है। तो देखो, अब यार मेरी स्केचिंग ना इतनी अच्छी लगता नहीं है कि मैं बना पाऊँगी आज, ठंड लग रही है। ठीक है, देखो फर्स्ट थिंग विच यू हैव टू डू रिगार्डलेस ऑफ यू वॉन्ट टू मेक एनी एंगल, आपको कोई भी एंगल बनाना है, कुछ भी बनाना है, द फर्स्ट थिंग विच यू नीड टू डू इज मेकिंग अ सर्कल। मैं थोड़ा सा है ना चीटिंग करूँगी, जैसे मैंने सर्कल बनाया, परफेक्ट है? इज द सर्कल परफेक्ट? ध्यान से देखो, अभी हाथ से बनाया है, परफेक्ट है क्या? यस मैम। नो मैम। अरे ध्यान से देखो, परफेक्ट है। नो क्या होता है, परफेक्ट है, देखो अब हो गया परफेक्ट, हो गया ना?
यस और नो? यस हाँ, तो ऐसे ऐसे करना है, ऐसे तो मज़ा आता है, कुछ भी बनाओ पर परफेक्ट सर्कल मिलना चाहिए. पर तुम्हें तुम्हें ऐसा नहीं करना, तुम्हें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी टू मेक अ परफेक्ट सर्कल, राइट? सो यू हैव टू ट्राई टू मेक एज मच परफेक्ट सर्कल एज पॉसिबल. इट्स नॉट पॉसिबल टू मेक अ सर्कल लाइक दिस, ये तो कंपस से ही बना सकते हो, बट एज मच लाइक इट्स नॉट, इट शुड नॉट बी कि तुम ये ऐसा कोई सर्कल बना रहे हो इस टाइप का, ये सर्कल नहीं है, ठीक है? सो यू शुड मेक श्योर दैट यू आर मेकिंग समथिंग लाइक दिस, मे बी इज ऑल्सो ओके. ओके, तो इट डजेंट मैटर कि तुम बहुत कंपस वाला बना रहे हो कि नहीं, इट्स नॉट लाइक दैट, बट द फर्स्ट स्टेप, स्टेप वन इज मेकिंग अ सर्कल. ओके, नाउ कम्स द इम्पॉर्टेंट पार्ट. नाउ यू हैव टू डिसाइड द एंगल, ठीक है? यू हैव टू डिसाइड कि आप किस तरफ से बनाना चाहते हो, ठीक है? मतलब आप लेफ्ट से देखता हुआ बनाना चाहते हो या राइट से देखता हुआ बनाना चाहते हो, ठीक है? अभी लेट्स नॉट टॉक अबाउट बिलो एंगल्स और अबव एंगल्स, करेंटली लेट्स ओनली टॉक अबाउट द आई लेवल, ठीक है? अबव से देख रहे हैं या बिलो से देख रहे हैं इसकी बात हम अभी नहीं कर रहे हैं, फॉरगेट अबाउट इट. वी आर जस्ट मेकिंग द आई लेवल एंगल्स. ओके, मतलब कि आई लेवल एंगल्स मतलब कैमरा पे अगर मेरी शक्ल तुमको दिख रही है, सो करेंटली आई एम फेसिंग ऑलमोस्ट इन द फ्रंट, सो आई कैन ड्रॉ फेसेस लाइक फ्रॉम दिस साइड और मे बी फ्रॉम दिस साइड, बस इतना ही. हमें अभी मैं अपने सिर को ऊपर नीचे नहीं कर रही हूँ, आई एम जस्ट ऑन द आई लेवल. तो अभी हम सिर्फ उसकी बात कर रहे हैं. तो यू गाइज टेल मी, शुड आई ड्रॉ फ्रॉम द लेफ्ट और फ्रॉम द राइट, कौन से एंगल का बनाऊँ? राइट. रौनक ने राइट बोला. प्रियांशु, राइट और लेफ्ट? राइट. राइट, ठीक है, राइट बोला, पर तुम्हारी बात की मानो मैं लेफ्ट से बनाती हूँ. चलो ठीक है, राइट से तुम्हें बनाना तो तुम बनाओगे, ठीक है? अब देखो, एक चीज़ करनी है हमें इसमें, इस सर्कल में हमको ना, यार ये कैसे बन रहा है, रुको नीचे करने दो, ठीक है? सो आई एम गोइंग टू मेक दिस स्ट्रेट लाइन लाइक दिस एंड देन आई एम गोइंग टू मेक अ प्लस साइन. ऑल ऑफ यू कैन डू दिस, यार ये साथ में बनाना है सबको. ऑल ऑफ यू कैन डू दिस समथिंग लाइक दिस प्रोबेबली. यस मैम. ठीक है, अभी ना हम लोग सिर्फ कोई और कलर ले लेते ना बढ़िया सा, ये क्या ग्रे वे अच्छा नहीं लगता है. लेट्स टेक समथिंग लाइक पिंकिश. ओके, सो फर्स्ट आई हैव ड्रॉन अ सर्कल जो कि हमारा स्टेप वन है. अच्छा मुझे बताते जाओ, ऑल ऑफ यू कैन ड्रॉ अ सर्कल और यू कैन नॉट? अभी तक तो ईजी है ना, बिल्कुल बिल्कुल इजी तरीके से सीख रहे हैं पोर्ट्रेट बनाना, ठीक है? बिल्कुल भी मुश्किल नहीं करेंगे. देन आई एम ड्रॉइंग दिस प्लस साइन, दिस इज ऑल्सो ईजी. नाउ वट यू हैव टू डू इज, देर आर फोर पार्ट्स राइट नाउ, ठीक है? यू हैव टू मेक श्योर अबाउट दिस फर्स्ट पार्ट एंड दिस सेकेंड पार्ट. मतलब ये वाला पार्ट पूरा फर्स्ट पार्ट है और ये नीचे वाला पूरा सेकेंड पार्ट है, ठीक है? सो वी आर हैविंग टू पार्ट्स राइट नाउ. जस्ट इमेजिन दीज टू पार्ट्स, यू हैव टू डिवाइड इट इनटू फर्दर थ्री पार्ट्स इस तरीके से, ठीक है? इट्स जस्ट वेरी रैंडम, बट वी हैव नाउ कम 1, 2, 3, 4, 5, 6 पार्ट्स राइट नाउ. सो वी हैव डिवाइडेड द अपर हाफ इनटू थ्री पार्ट्स एंड द लोअर हाफ ऑल्सो इनटू थ्री पार्ट्स, ठीक है? डुएबल है, इतना हो जाएगा? यस मैम. यस मैम. ठीक है, नाउ फ्रॉम वेयर एवर यू नीड टू ड्रॉ द एंगल, मे बी इट इज फ्रॉम द लेफ्ट साइड और मे बी इट इज फ्रॉम द राइट साइड, यू हैव टू अंडरस्टैंड वन थिंग, लाइक लुक एट योर ओन फेस, ठीक है? और मे बी यू कैन जस्ट पुट योर हैंड्स ऑन योर फेस एंड यू कैन फील इट. तो अगर आप अपना हाथ जो है अपने फेस के बिल्कुल ऐसे ऊपर रखने की कोशिश करोगे तो दिस इज नॉट फ्लैट, यू हैव योर नोज, यू हैव योर आईज, मतलब इट्स गोइंग समथिंग लाइक इन अ सेमी सर्कल फ्रंट का फेस, ठीक है? सब लोग देखो, ऐसे अगर हाथ करोगे तुम तो ऑलमोस्ट एक सेमी सर्कल सा जा रहा है, इट्स नॉट फ्लैट, राइट? बट यही हाथ जो है अपना पाम, उसको साइड में फेस प्लेस करो, ऐसे साइड वाला पार्ट इज ऑलमोस्ट फ्लैट, राइट? ये फ्रंट वाला पार्ट फ्लैट नहीं है बट साइड वाला पार्ट इज फ्लैट,
है ना, दोनों साइड से आपका फेस ऑलमोस्ट फ्लैट है. ओके, सो दिस इज व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड राइट हियर. नाउ द मोर यू टर्न टुवर्ड्स द लेफ्ट साइड, ध्यान से सुनो, द मोर यू टर्न टुवर्ड्स द राइट, मतलब आप मुझे लेफ्ट साइड से देख रहे हो बट आई एम टर्निंग टुवर्ड्स माई राइट साइड, तो मैं जितना राइट साइड में टर्न करूंगी मुझे ये फ्लैट पार्ट उतना ही ज्यादा दिखेगा. यस और नो एवरीवन? यस मैम. ठीक है, तो अगर मैं सामने देख रही हूँ तो फ्लैट पार्ट इज वेरी लेस विजिबल, ऑलमोस्ट नॉट विजिबल, बट एज आई मूव टूवर्ड्स माई राइट एंड यू आर वॉचिंग मी फ्रॉम द लेफ्ट साइड, द फ्लैटर पार्ट इज इंक्रीजिंग. ओके, ठीक है, तो नाउ यू हैव टू डिसाइड दैट आपको कितना अपने फेस को लेफ्ट साइड से दिखाना है. सो इफ इट इज लेस, लाइक इफ इट इज लेस विजिबल, यू ड्रॉ दिस फ्लैट पार्ट लाइक दिस, छोटा फ्लैट पार्ट बनाओ. दिस इज द फ्लैट पार्ट, ये जो हम ओवल सा बना रहे हैं ना, दिस इज द फ्लैटर पार्ट एंड वी हैव डिवाइडेड आवर फेस इनटू दीज थ्री पार्ट्स ना. तो ये पहला वाला पार्ट, दिस पार्ट वन एंड दिस लास्ट वन, इसके अंदर ही होना चाहिए दिस सेमी सर्कल. ओके, दिस सेमी, नॉट सेमी सर्कल, व्हाट इज दिस, एलिप्स और ओवल और वट एवर, दिस शुड बी इनसाइड, लाइक दिस इज आर गाइडलाइन, बिकॉज सम पीपल कैन ऑल्सो मेक दिस लाइक दिस ना, कि मैं तो इतना ही छोटा बनाऊंगी, मुझे क्या पता कितना बड़ा बनाना है, राइट? सो दिस इज अ गाइडलाइन फॉर दैट, द थिंग दैट वी डिड वेरी फर्स्टली, जो तीन तीन पार्ट्स में हमने डिवाइड किया ना, वो गाइडलाइन है कि आपको ये हाफ पार्ट ना यहाँ से लेके यहाँ तक बनाना है. दिस इज क्लियर टू एवरीबडी? यस मैम. यस मैम. ठीक है, अभी देखो, हाँ, नाउ इफ द फ्लैटर पार्ट इज मोर विजिबल, जस्ट सपोज इफ इट्स मोर विजिबल, सो इट्स सिंपल, यू मेक दिस पार्ट लाइक दिस, थोड़ा बड़ा बना लो. Understood? ठीक है, लेस विजिबल है तो पतला बनाओ, मोर विजिबल है तो बड़ा बनाओ, एंड इवेंचुअली व्हेन इट विल कम टू द वेरी लेफ्ट, मतलब ऐसा होगा कि अगर बिल्कुल ऐसे आ, मैं बिल्कुल ऐसे हो गई है ना, कि बिल्कुल आप मुझे लेफ्ट साइड से देख रहे हो कंप्लीटली, सो देन व्हाट विल हैपन इज देन दिस सर्कल विल एक्चुअली शिफ्ट होता होता ना, पहले तो ऐसे शिफ्ट होगा थोड़ा सा. ठीक है, देखो अब देखो, अब नोज आपकी ऐसे बन जाएगी है ना, तो शिफ्ट होता होता बिल्कुल, और ये सेंटर में आ जाएगा ऐसे. ठीक है, अब देखो, अब कैसे, नाउ हाउ टू मेक द साइड फेसेस, हियर यू विल हैव योर ईयर and this will be the part where you will have your nose and then the jawline. ठीक है, अभी हम देखेंगे. तो understood that this is the flatter part you are having and this is only your skull. अभी नीचे का part भी आएगा इसमें ऐसे करके. ठीक है, तो अभी हम सिर्फ ऐसे skull की बना रहे हैं image. समझ आ गया सबको थोड़ा सा? Yes ma'am. ठीक है, तो अभी हम इतना साइड का नहीं बनाते, लेट्स मेक आवर एंगल फर्स्ट दैट वी वर मेकिंग. ओके, अ लिटिल बिट लुकिंग फ्रॉम लेफ्ट साइड. अरे पूरा ही चला गया, चलो. ठीक है, आई होप ऑल ऑफ यू आर ऑल्सो मेकिंग अलोंग विथ मी. सो हियर वॉज आर गाइडलाइन एंड देन वी मेड समथिंग लाइक दिस. Now I will tell you how to place the features. Okay, I will tell you how to place the features. Now this is our flatter part which we want to make. तो इस flatter part से हमको ये पता चल जाएगा that okay, we are looking this face from the left side. Okay, now what you will do over here is you will make a plus sign again. Like ये जो आप बनाओगे ना, ये 90 degree पे होना चाहिए. ठीक है, I will tell you why so. अभी तो प्लस साइन ही लग रहा है, बट इट्स नॉट ऑलवेज अबाउट द प्लस साइन, आई विल टेल यू अभी. बट यू हैव टू मेक इट एट 90 डिग्री. तो आप इसको कैसे भी बना रहे हो, अगर आप ये वाली जो लाइन है ना, ये हॉरिजॉन्टल लाइन, यू विल मेक दिस हॉरिजॉन्टल लाइन लाइक दिस ऑल्सो सम. जब आप नीचे से देख रहे होगे ना किसी फेस को, तो आप ये हॉरिजॉन्टल लाइन ऐसे बनाओगे,
समझ रहे हो? तो फिर आपका जो नीचे से देखता हुआ फेस है वो इस तरीके से आएगा, लाइक दिस इज अ बिलो एंगल फेस. नाउ देखो, समझ आया? थोड़ा सा दिस इज अ बिलो एंगल फेस स्ट्रक्चर, बट दिस शुड बी एट 90 डिग्री. ये थोड़ा सा समझ अंडरस्टैंडिंग में क्लियर है कि ये बिलो एंगल फेस स्ट्रक्चर कैसे बनाया मैंने? यस मैम. है ना? तो अभी हम इसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं, तो लेट्स फॉरगेट अबाउट इट. बट यू शुड अंडरस्टैंड इट कि ये किसी भी तरीके से जा सकता है, डिपेंडिंग दैट आप बिलो एंगल से देख रहे हो या अबव एंगल से देख रहे हो. बट राइट नाउ वी आर ओनली टॉकिंग अबाउट द आई लेवल. सो यू शुड मेक श्योर दैट फ्रंट फेस इज क्लियर टू यू हाउ टू मेक, एंड एनी एंगल, मतलब कुछ भी आपके दिमाग में है ना, आप बना पाओ विदाउट लुकिंग एट अ रेफरेंस इमेज और ऑन गूगल. बिकॉज एग्जामिनेशन में यू विल नॉट हैव गूगल, यू विल ओनली हैव योर इमेजिनेशन. ओके, सो दिस थर्ड क्वाड्रेंट, आई थिंक दिस इज द थर्ड क्वाड्रेंट. दिस थर्ड क्वाड्रेंट विल बी फॉर द ईयर ऑलवेज. ठीक है, इतना क्लियर है सबको? यस मैम. हाँ, व्हाट अबाउट अदर पीपल? आकांक्षा क्लियर है? दिया? यस यस मैम. ठीक है, सो हियर विल ऑलवेज बी द ईयर. जहां पे ईयर एंड होता है, राइट वेयर द ईयर एंड्स, यू कैन ऑल्सो सी फील इट, वहां पे आपकी जॉ लाइन भी खत्म होती है. ठीक है, सो यू हैव अ जॉ लाइन एंड इट एंड्स राइट एट द जॉइंट ऑफ योर ईयर, लाइक जो नीचे वाला पार्ट है वहां पे एंड होता है. तो दिस इज वेयर यू विल मेक द एंड ऑफ द जॉ लाइन. अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच यू हैव टू डू इज लुक एट दिस लाइन विच आई एम डार्कनिंग अप. दिस इज वन पार्ट, दिस इज टू पार्ट, वन टू, एंड यू हैव टू मेक अनदर थर्ड पार्ट मैनुअली लाइक दिस. बना लोगे? सिंपल है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड पार्ट ऑल शुड बी एट इक्वल डिस्टेंसेस एंड दिस इज वेयर योर फेस इज गोइंग टू एंड. आपका फेस गोल तो नहीं है ना, सर्कल, इट्स अ लिटिल बिट लॉन्गर, राइट? एंड अगर आप ऐसे करके देखो, योर फोरहेड, like your forehead and then your eyebrow to your nose and then your nose to your chin is into three equal parts. All of you can see this? Akanksha, measure karo. Forehead, phir eyebrow se nose aur phir nose se chin is in three equal parts. And that's what we are making over here. First part, second part and third part. And then we have a little bit space for our hair also. Toh wo ye upar wala part hai. Theek hai? Understood? Now what you have to do is, you have to make sure that you are making a slanting line like this. And you have to end it over here because here you will be having the chin. Okay? So this is your chin area and then this is your, because yahan pe aapka jawline khatam ho raha hai na, so your jawline can be as defined as you want. But this is not a very defined jawline. But agar main bahut defined jawline banau, jaise अमेरिकन एक्टर का होता है ना, इस तरीके से भी आप बना सकते हो, लाइक समथिंग लाइक दिस, राइट? सो यू कैन मेक इट एज डिफाइंड एज यू वांट एंड यू कैन मेक इट एज डबल चिन्ड एज यू वांट, इट डिपेंड्स ऑन यू. ठीक है, दैट व्हाट काइंड ऑफ अ जॉ लाइन यू गिविंग, लेट्स जस्ट फिक्स दिस लाइक दिस ओनली. ठीक है, एंड ऑल्सो फॉर द चीक एरिया एंड थिंग्स लाइक दैट, तो वो भी थोड़ा सा डिफर करता है बिकॉज जहाँ पे आपकी आईज आ रही हैं, विच इज़ गोइंग टू बी दिस पार्ट. तो आप देखो, जहाँ पे आपके ईयर एंड हो रहे हैं ना, वहीं आपके आईज आएंगे. यू कैन जस्ट चेक ऑल्सो इन द कैमरा और मे बी यू कैन बाद में देख लेना शक्ल अपनी. ठीक है, नाउ यू हैव टू मेक अ गाइडलाइन फॉर द सेंटर ऑफ योर फेस, समथिंग लाइक दिस. तो ये जो गाइडलाइन बनेगा ना, ये चिन है, ये उसके सेंटर से बनेगा बिकॉज चिन इज ऑलवेज एट द सेंटर ऑफ योर फेस, राइट? सो यू विल मेक समथिंग लाइक अ गाइडलाइन एंड यूजुअली द मिस्टेक विच ऑल ऑफ यू विल डू इज नॉट मेकिंग दिस प्रॉपर गाइडलाइन. इससे ही आप सारी मिस्टेक करोगे. तो जो ये प्रॉपर गाइडलाइन नहीं बनाएगा ना, उस वही मिस्टेक करोगे और कोई मिस्टेक नहीं करोगे. तो काफ़ी लोग गाइडलाइन ऐसे बना देते हैं या फिर और उधर बना दिया या ठीक से नहीं बनाया. तो यू हैव टू मेक श्योर दैट यू आर मेकिंग अ प्रॉपर गाइडलाइन, ओके, राइट फ्रॉम द सेंटर ऑफ द चिन
एंड ऑल्सो यू हैव टू थिंक अबाउट द पर्स्पेक्टिव. मतलब आप लेफ्ट साइड से देख रहे हो, सो लेफ्ट साइड विल बी क्वाइट बिग एंड देन राइट साइड विल बी वेरी वेरी स्मॉल बिकॉज इट्स फार अवे फ्रॉम योर आइज. सो हियर ऑल्सो द फोरशॉर्टनिंग और पर्स्पेक्टिव टेक्निक ऑल्सो वर्क्स राइट ओवर हियर. अंडरस्टूड वट एवर आईव टोल्ड यू टिल नाउ, इज इट क्लियर टू एवरीबडी? अच्छा, आपने सब लोगों ने इतना बना लिया है जितना मैंने अभी तक बनाया? यस मैम. इजी है अभी तक? यस मैम. है ना. नाउ व्हेन यू आर मेकिंग द नेक, ऑलवेज मेक श्योर दैट यू आर कनेक्टिंग द नेक विद द स्कल. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू कनेक्ट द नेक विद द स्कल लाइक दिस बिकॉज योर नेक इज एनी वेज कनेक्टेड विद द स्कल. ओके, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. एंड देन ये आप कैसे भी बना सकते हो. So here you have like a side profile, okay? Of course, the hair and everything can be added, but this is the side profile. Now I will also tell you how to make the nose, the lips, the eyes. That's also very, very important. But for the nose and the lips and the eyes, the one thing you need to understand, the only one thing, is that जो चीज़ हमारे आइज के क्लोज होती है ना वो बड़ी होती है, जो दूर होती है वो छोटी होती है. ये कॉन्सेप्ट सबको क्लियर है? वट एवर इज इन फ्रंट ऑफ आर आइज वुड बी बिगर एंड एज इट गोज फार अवे इट विल बिकम स्मॉलर. ओके, सिमिलर थिंग हैपन्स फॉर नोज एंड आइज ऑल्सो. आइज को बनाने का ये तरीका होता है, मेक अ रेक्टेंगल एंड मेक टू ट्राइंगल्स. ठीक है, ये तरीका होता है, बहुत बेसिक तरीका है, बट यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस. सो व्हाट हैपेंस इज एज योर हेड विल मूव टू द राइट एंड यू आर वॉचिंग इट फ्रॉम द लेफ्ट, तो ये वाला जो फर्स्ट ट्रायंगल है ना, और दो ट्रायंगल है अभी, तो पहला ट्रायंगल बड़ा दिखेगा या नहीं दिखेगा एज यू विल सी फ्रॉम दिस साइड? दिखेगा, है ना. तो यही तरीका होता है, बस ये सीख लिया ना तो सब सीख लिया. ठीक है, इस तरीके से तो पहला ट्रायंगल हम बड़ा बनाएंगे एंड दूसरा ट्रायंगल हम छोटा बनाएंगे इफ आवर आई और आवर इंटायर फेस इज लुकिंग टुवर्ड्स द राइट साइड. मतलब हम लेफ्ट से देख रहे हैं, वो फेस राइट पे देख रहा है. तो अब यार ये आईज को देखो. वैसे तो आप लोगों को आईज का आप रैंडम ही बनाते होगे ना, अभी तक आपको तो पता ही नहीं होगा कि आईज वगैरह भी पर्सपेक्टिव में बनानी होती है. बट नाउ इफ यू लुक एट दिस यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड कि ये जो आई है ना, ये हम लोग हल्का सा लेफ्ट साइड से देख रहे हैं. आर यू ऑल एबल टू अंडरस्टैंड दिस? यस मैम. यस मैम. ये वाला आपकी आई ऐसे आ गई. ठीक है, तो ये ऐसा लग रहा है कि हाँ अभी हम इस साइड से देख रहे हैं आई को. ठीक है, ये वाली आई हाउएवर इज फ्रॉम द सेंटर. अभी हमने इसको सिंपल आई के फॉर्म में बना दिया, और क्या ऐसे बना दो. ठीक है, तो ये हम लोग सेंटर से देख रहे हैं. ठीक है, अंडरस्टूड द डिफरेंस? लेफ्ट से देखता हुआ आई कैसा बनेगा और सेंटर वाला आई कैसा बनेगा? यस मैम. ठीक है. यस मैम. सिमिलरली इसका ऑपोजिट कर दोगे तो राइट से देखता हुआ भी बना सकते हो. मतलब फीचर्स भी ना आपको, अभी मैंने बहुत स्केचेस में देखा है, फेस तो पूरा लेफ्ट से देखते हुए बना रहे हैं पर आई बिल्कुल ऐसे बना रहे हैं, दोनों आई ऐसे करके. तो ये कौन सा तरीका हुआ आई बनाने का? आई भी तो वैसे ही दिखेगा ना, एक साइड से बड़ा दूसरे साइड से छोटा, पर्सपेक्टिव में जाता हुआ. ओके, सो इट्स गोइंग टू बी लाइक दिस, इट हैज़ टू बी इन पर्सपेक्टिव एवरी सिंगल एलिमेंट ऑफ द फेस. ओके, नाउ कम्स द नोज. नोज के लिए भी सेम टेक्निक है. फॉर द नोज ऑल्सो यू आर हैविंग द सेम टेक्निक. So the technique is you have to draw a circle and you have to draw two more circles like this. Is it easy till now? Yes ma'am. ठीक है, अभी देखो अब हमें क्या करना है. सिंपल है, ये बन गई हमारी नोज. बन गई? सबको समझ आया हाउ आई मेड द नोज? यस मैम. यस मैम. और इजी भी है और परफेक्ट भी लग रहा है बिकॉज
ट्रस्ट मी, आई ऑलवेज हैड द बिगेस्ट प्रॉब्लम ऑफ मेकिंग द नोज. मुझसे सब कुछ बन जाता था, नोज ही नहीं बनता था सही से. तो नोज बनाना बहुत डिफिकल्ट है, और अगर आप ऐसे रैंडम बनाओगे तो आपकी नोज कभी भी अच्छी नहीं बनेगी, ठीक है? बिकॉज हाउ मच रैंडम टू मेक द थिंग्स इज आई डोंट नो हाउ पीपल मेक रैंडम थिंग्स. तो रैंडम नहीं बनाना, सोच के बनाना है. बट दिस इज द फ्रंट नोज, ठीक है? अभी तो हम लोगों को फ्रंट नोज नहीं बनाना है, वी हैव टू मेक द साइड वेज प्रोफाइल, राइट? तो अब क्या होगा, सिंपल है. अरे सर्कल तो हमारा सेम ही रहेगा. ऐसे जो ये वाला सर्कल है, द सर्कल राइट सर्कल, दिस विल कम इनसाइड दिस, ठीक है? और जितना ये इनसाइड आएगा ना, उतना ही लेफ्ट वाला सर्कल फार अवे चला जाएगा, लाइक दिस. अंडरस्टूड एवरीबॉडी? पहले दिस वाज लाइक दिस, नाउ व्हेन द फेस लुक्स टू द राइट, तो ये राइट वाला सर्कल अंदर आ गया और ये और इधर आ गया. क्लियर है सबको? दिस इज क्लियर टू एवरीबॉडी दिस कॉन्सेप्ट? यस मैम. यस निर्मिति, यू वांट टू आस्क समथिंग? मैम कैन यू रिपीट इट अगेन, द नोज पार्ट? यस. सी फर्स्ट वी टॉक्ड अबाउट द टेक्निक ऑफ द फ्रंट नोज. सो फ्रंट टेक्निक वाज दिस सिंगल सर्कल एंड टू स्मॉलर सर्कल्स आर जॉइनिंग इट, राइट? व्हेन द फेस विल लुक टू द राइट, दैट मीन्स लाइक दिस, जो हमने अभी एंगल बनाया है. फॉर दिस थिंग द नोज, दिस मिडिल सर्कल विल रिमेन द सेम, बट जो ये राइट वाला सर्कल है ना, वो और इधर आ जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा, राइट? लाइक दिस. एंड जितना ये लेफ्ट में शिफ्ट हुआ है, द राइट पार्ट, हाउ एवर मच इट हैज शिफ्टेड टू द लेफ्ट, दिस लेफ्ट वार्ड पार्ट विल ऑल्सो शिफ्ट लाइक दिस. सो इट्स गोइंग टू बी लाइक दिस, ठीक है? सो दिस इज द वे. अभी मैं बना के दिखाऊंगी तो इट विल बी मोर क्लियर. सो सी ओवर हियर. सो व्हाट आई हैव डन इज, आई एम डूइंग इज, आई हैव दिस फेस ओवर हियर एंड आई हैव टू मेक द नोज ओवर हियर. दिस इज द पार्ट. तो आपका नोज हमेशा वहीं पे होता है जहाँ पे आपकी ईयर की एंडिंग होती है, ठीक है? तो वेर योर ईयर एंड, योर नोज एग्जैक्टली स्टार्ट्स देयर ओनली, ओके? सो द पॉइंट ऑफ योर नोज. तो ये पार्ट हमने सर्कल तो सिंपल बना दिया. नाउ द राइट सर्कल विल एक्चुअली कम इनसाइड दिस, लाइक दिस, ओके? एंड द लेफ्ट सर्कल विल गो लाइक दिस. ऐसे ही था, ठीक है? अब क्या होगा, जब आप फाइनलाइज करोगे, नाउ अंडरस्टूड? समझ गए ना? सिमिलरली जितना जितना राइट में देखेगा उतना ही ये चीज बदल जाएगा. अगर बिल्कुल राइट में आ गया तो बिल्कुल ही ऐसे हो जाएगा फिर तो, है ना? ये बिल्कुल ही राइट में आ गया, दूसरा वाला गायब ही हो गया, समझ गए? अभी थोड़ा गायब नहीं हुआ है, अभी है थोड़ा सा, ठीक है ना? सो इट डिपेंड्स ऑन द टिल्ट ऑफ योर हेड. नाउ इट विल ऑल्सो डिपेंड ऑन हाउ मच यू आर प्रैक्टिसिंग योर सेल्फ, हाउ मच यू आर प्रैक्टिसिंग द थिंग्स योर सेल्फ, हाउ मच यू आर टेकिंग रेफरेंस फ्रॉम फोटोज एंड स्टफ, तो उससे और क्लियर हो जाएगा. बट दिस इज द बेसिक टेक्निक्स, राइट? इसके बिना भी आप नहीं बना पाओगे, ठीक है? तो सिंपल ये आपकी नोज की टेक्निक आ गई. इससे आप किसी भी एंगल में कैसा भी नोज बना लोगे विदाउट एनी इश्यूज, ओके? नाउ कम्स द आईज का पार्ट भी हमारा हो गया, नोज का पार्ट भी हो गया. आईब्रोज इज वेरी सिंपल. फॉर आईब्रोज यू सिंपली हैव टू लाइक मेक श्योर दैट इट इज एट अ सर्टेन डिस्टेंस फ्रॉम योर एंड दैट्स इट. ठीक है, इधर का थोड़ा गलत हो गया है, राइट? सी द थिंग इज दैट एट दिस साइड ऑफ द राइट साइड ऑफ द फेस, यहाँ से छोटा डिस्टेंस होगा और यहाँ से थोड़ा बड़ा डिस्टेंस होगा बिकॉज ऑफ फोरशॉर्टनिंग. फोरशॉर्टनिंग मीन्स दैट द थिंग्स विच आर क्लोजर टू योर आईज इज गोइंग टू लुक बिगर एंड एज इट गोज अवे फ्रॉम यू इट बिकम्स स्मॉलर. सो दैट्स द सिंपल मीनिंग ऑफ फोरशॉर्टनिंग, ठीक है? तो अगर यहाँ से आईब्रो इतना दूर है फ्रॉम द सेंटर ऑफ द फेस, तो इधर से वो यहाँ से स्टार्ट होगा. दिस इज क्लियर टू एवरीबडी? यस मैम. ठीक है,
ऐसे आएगा. एंड ओके जस्ट लेट मी इरेज ऑल्सो लिटिल बिट. और जो पार्ट्स आपके नए काम के ना उनको आप इरेज करते रहना इस तरीके से. ठीक है. नाउ कम्स द आई पार्ट. लेट्स मेक द आई पार्ट. वी हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट बट लेट्स मेक इट. सो फॉर द आई पार्ट यू हैव टू मेक श्योर आईज हमेशा वहां से सी इट डिपेंड्स वैसे तो बट आई हमेशा नोज जहां पे एंड होता है ना वहां से स्टार्ट होती है. लुक एट माई पेन. सो वेयर माई नोज इज एंडिंग माई आई इज स्टार्टिंग. अंडरस्टूड आकांक्षा? यस मैम. ओके सो माई आई इज गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम वेयर माई नोज विल एंड. ओके सो इफ माई आई इज स्टार्टिंग फ्रॉम ओवर हियर almost, so I'm just going to make it in this manner, है ना? Because as हमने पढ़ा left वाला triangle हमको बड़ा बनाना है and right वाला triangle हमको छोटा बनाना है. ठीक है. Understood everybody? Any problem till now? No ma'am. ठीक है. Similarly यहाँ पे भी ऐसी होगा. See, eyes, nose and the features. I would say about this is it will like take a little bit of practice. ठीक है. इसको बनाने में थोड़ी सी प्रैक्टिस लगेगी बट इट विल नॉट बी डिफिकल्ट वंस यू हैव डन द बेसिक फेस शेप. अगर आप बेसिक फेस शेप बना लेते हो ना तो ये आईज नोज इतने डिफिकल्ट फिर नहीं होते हैं बनाने बिकॉज दैट्स द ईजी पार्ट. ठीक है. मेन चीज़ जो बच्चों से नहीं बनती है वो फेस शेप है एक्चुअली. आईज नोज तो बहुत लोग बना लेते हैं. ठीक है ना. सो हियर यू आर हैविंग दिस नोज एंड द आईज. ठीक है. एंड समटाइम्स यू कैन ऑल्सो लाइक डिफाइन दिस पार्ट ऑफ द आई लाइक दिस. लाइक नाउ यू कैन डिफाइन द चीक्स एज वेल. यू कैन मेक लाइक यू कैन गिव अ लिटिल बिट ऑफ वॉल्यूम. तो आप चेंज करते रह सकते हो. इट्स नॉट लाइक कि आपने ऐसा फेस शेप बना दिया तो ऐसा ही रहेगा. ऐसा नहीं होता. थोड़ा बहुत फेस शेप चेंज होता है एंड दैट इज द डिफरेंस इन एवरीबडीज फेस. राइट. यही तो डिफरेंस होता है सबके फेस में. वरना तो सबका फेस एक ही जैसा बन जाएगा. Right, so everybody has this minor differences and volumes, difference of volumes, right? So I've just changed the face shape also a little bit and also the forehead area a little bit. ठीक है. And हाँ यहाँ से आप कुछ भी बनाओ जैसे भी बनाना है. Now comes the lips part. That's the thing we are missing right now. So for the lips part again, you have to make sure that ये जो आपका third part है, the last part which you made over here, this third part, you have to again divide it into three parts, right? You have to again divide it into three parts and here the lips will come exactly over here in the middle part. ठीक है. Third part को further three parts में divide करो and here the lips will come. Make a circle over here, then make a smaller circle on that side, make a circle in the center. And end your lips where your eyeball is ending. Not your eye, but your eyeball. Where your eyeball is ending, end the lips over there. Like this. Understood everybody? यस. समझा कि नहीं समझे? कुछ आया समझ में? यस मैम. यस मैम. क्या समझ आया? टेक्निक मैम. लिप्स कैसे बनाने? पोर्ट्रेट समझ आया कैसे बनाना है? लिप्स तो बना लोगे. लिप्स नहीं आएगा बनाने. पूरा फेस बनाना समझ आना चाहिए. ठीक है. ठीक है.
तो इस तरीके से आप पूरा फेस बहुत इजीली बना सकते हो। फेस बनाने कुछ भी नहीं है अभी तक, जो भी आपको ये फेस आप अभी तक अगर मतलब 1% बना पाते ना, अभी आप 100% बना सकते हो राइट आफ्टर दिस क्लास ओनली। यू विल सी अ ट्रिमेंडस डिफरेंस इन योर पोर्ट्रेट स्केच। मैम हेलो, यस लिप्स का एक बार वापिस से रिपीट करो ना। हाँ देखो, लिप्स में कुछ नहीं, लिप्स का टेक्निक ना फ्रंट के लिए ये होता है, टू सर्कल्स लाइक दिस एंड वन सर्कल लाइक दिस, राइट? एंड अगर लेफ्ट से आप देख रहे हो तो अगेन दिस विल बी द बिगर सर्कल, देन देयर विल बी अ स्मॉलर सर्कल लाइक दिस एंड देन लाइक दिस, ठीक है? फिर जहाँ पे आपकी आई बॉल एंड हो रही है ना, नॉट योर आईज, आई बॉल्स, वहाँ तक आपको ये लिप्स लेके जाने हैं। एंड ओवर देयर ऑल्सो जहाँ तक आई बॉल एंड हो रही है, तो यहाँ पे देखो आई बॉल यहीं पे एंड हो रही है, ठीक है? ठीक है, देखो लिप्स का पार्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है ना, कि लिप्स होते तो ऐसे हैं, बट आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप इस तरीके से लिप्स बना रहे हो, लाइक फ्रॉम द लेफ्ट साइड और फ्रॉम द राइट साइड, योर फेस एंगल इज लाइक दैट, सो यू जस्ट हैव टू मेक श्योर दैट द राइट पार्ट ऑफ योर लिप्स विच यू आर मेकिंग इज लेस इन साइज, लाइक ये पार्ट छोटा होना चाहिए और ये वाला पार्ट आपका बड़ा होना चाहिए। अगर आप इतना ध्यान दे दोगे और इस रूल को फॉलो करोगे लाइक दिस, सो यू विल गेट, ठीक है? समझ आ गया सबको? एंड लिटिल बिट यू हैव टू यूज रैंडमनेस ऑल्सो, इट्स नॉट लाइक कि बिल्कुल ही कोई परफेक्ट टेक्निक बता देगा आपको, ऐसा नहीं होता। थोड़ा बहुत तो आपको यार थोड़ा दिमाग भी यूज़ करना पड़ेगा कि जो आपको लग रहा है ना सही वो बनाओ, ठीक है? तो पोर्ट्रेट इज नॉट पर्सपेक्टिव स्केचिंग, इट इज़ अ लिटिल बिट बेस्ड ऑन यूनिक थिंग्स, रैंडम थिंग्स लाइक दैट। तो जो भी आपको लग रहा है सही, दैट्स फाइन, कुछ लगना भी चाहिए, ठीक है? राइट, सो नाउ यू हैव अ फेस ओवर हियर एंड देन यू कैन मेक द फर्दर थिंग्स हैपन, लाइक यू कैन मेक, यू कैन एड सम शेडोज। सो इन द नेक्स्ट क्लास आई विल ट्राई टू कवर हाउ टू मेक बिलो आई स्केचेस, हाउ टू मेक अबव आई स्केचेस, हाउ टू मेक शेडोज, हाउ टू एक्चुअली शेड द स्केच यूजिंग कलर पेंसिल्स एंड नॉर्मल पेंसिल्स, राइट? एंड देन यू कैन डेफिनेटली एड द हेयर इन हाउ एवर वे यू वॉन्ट, बट फॉर द हेयर पार्ट, यू नो द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग फॉर द हेयर पार्ट इज दैट नेवर मेक द हेयर इन स्ट्रोक्स, दैट विल गिव यू रियली बैड क्वालिटी स्केच। लाइक काफ़ी बार ना लोगों को लगता है कि हमें स्ट्रोक्स बनाने हैं हेयर के लिए, हेयर इज नॉट अबाउट स्ट्रोक्स। आप ऐसे बनाओगे, यस बोलो, स्ट्रोक मतलब ये लाइंस, इस तरीके से एक एक लाइन करके काफ़ी लोग हेयर बना शेड करते हैं, लाइक कितने लोग करते हैं, एक एक लाइन बनाते हैं हेयर का टू मेक इट लुक रियलिस्टिक। बोलो बनाते हो? तो लाइन कोई बनाता है तो नहीं बनाना है, हाउ यू हैव टू मेक द हेयर इज यू हैव टू मेक इट इन चंक्स बेसिकली, तो यू हैव टू मेक द चंक्स ऑफ हेयर, लाइक ये एक पार्ट हो गया हेयर का, ठीक है? एंड पहले तो डिफाइन कर लो कि बनाना कैसे है, मे बी समथिंग लाइक दिस, इट विल बी अ लिटिल बिट अवे फ्रॉम द स्कल बिकॉज इट हैज़ अ लिटिल बिट ऑफ वॉल्यूम, तो जो आपने ये सर्कल बनाया ना शुरू का, इससे थोड़ा सा बाहर की तरफ बनाना है, ठीक है? समथिंग लाइक दिस, ओके गाइज, सो ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टूड हाउ टू मेक अ पोर्ट्रेट अ लिटिल बिट? यस मैम। बना लोगे आप? यस मैम। ठीक है, एंड देर आर वेरियस, नाउ यू हैव टू स्टडी द शेडिंग पार्ट ऑल्सो, लाइक हाउ टू शेड द फेस एग्जैक्टली एंड हाउ टू डू ऑल दोज थिंग्स, दैट इज अगेन अ रियली एक्सटेंसिव स्टडी, राइट? तो यू हैव टू स्टडी दोज थिंग्स, यू हैव टू ट्राई टू वर्क आउट दोज थिंग्स, यू नो। अभी तो ये छोटा सा हमने कुछ ट्राई किया है बनाने का, एक एंगल ट्राई किया है, बट वेन यू विल मेक अ लॉट ऑफ पोर्ट्रेट्स, तब आप एग्जाम में कैसा भी पोर्ट्रेट आ जाए, कुछ भी आ जाए, हो ही नहीं सकता कि आप ना बना पाओ, 100% 110% गारंटी है
कि यू विल बी एबल टू मेक अ गुड स्केच. ठीक है, आई विल नॉट कवर द शेडिंग पार्ट टूडे, लेट्स नॉट जम्प इन टू दैट. एक एक करके सीखते हैं, बिकॉज आज भी हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं अलग अलग करके, तो अभी एक एक करके सीखते हैं. ठीक है, सो एनी वन इज हैविंग एनी डाउट इन दिस पार्ट?